है गाइस, जैसा कि आप देख सकते हैं हम यहाँ पे गाड़ी की चाबी ढूंढ रहे हैं, मिल नहीं रही है, यहाँ पे खड़ी की गई है। चलो गाड़ी बाहर निकालते हैं, धोते हैं। ये रही हमारी थंडर, वैसे क्लासिक 350 है फिर भी, और एग्जॉस्ट आप देख ही सकते हैं, बूम बाम मेरे पंजाब। अभी अभी धोई है और आज हम इस गाड़ी को धोएंगे। चलो मैं गाड़ी धो के आपको फिर बात करता हूँ।